This conference will now be recorded. सो वेलकम एवरीवन, मैं पीयूष पटेल प्रॉफिट फ्रॉम इट की ओर से आप सबका स्वागत करता हूं। टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस इन द थीम ऑफ क्वार्टर वन रिजल्ट अपडेट। दिस इज द अपडेशन ऑफ रिजल्ट्स ऑफ वेरियस सेक्टर्स एंड थीम्स पर्टेनिंग इन निफ्टी एंड इन इंडियन कंपनीज। वी हैव डिवाइडेड it into various parts of indices, themes and nifty. Till now we have seen first part where largest group of indias were discussed by various student. Three parts were divided into different broader indices. Last week we saw a wonderful presentation on different themes in India, and today we are going to discuss three themes. And all the three are important. Multinational companies running in India. We are going to discuss on growth 15, and we are going to discuss on India consumption story. So these three themes we would be discussing different companies. And whole research has been done by Mr. Prashant Khare, who is from Indo, and Mr. Mitesh Shah, who is from Ahmedabad. Detailed introduction will be given later during the presentation. Yes, I will welcome Mr. Jay Kishan ji, and will request to everybody kindly stay muted, be muted during the presentation. Kindly do not use chat box during the presentation, that it can defocus the presenter, right? And even all those people who are listening. So kindly focus on the meeting. Let me welcome Mr. Jay Kishan ji, who have trained the students. Or students ke saath milke Jay Kishan ji ne bahut badhiya kaam kiya hai. So welcome Jay Kishan ji. Yes, Jay Kishan ji. Thank you, sir. So I think as sir already mentioned, today we'll be discussing on MNC, that is the multinational companies which are operating in India, how they are doing, what is their growth, what is their prospects. The next thing, and this theme would be presented to you all by Mitesh Shahji. The next would be the growth and the India consumption story. Both are very, very interesting. And these two things have been done by Mr. Prashant Karare, and he'll be discussing this. So first, let me quickly introduce to you Mitesh Ji. He's doing business in the healthcare sector and is a distributor in Ahmedabad, Gujarat. Last year, around December 2019, he joined the Profit family and did his course. And without much ado, let us listen to Mitesh ji on his presentation about the MNC. Mitesh ji would request you to say a few words and then start on your presentation. Thank you, Jay Kishan ji. Next slide. Yes, Mitesh bhai, we will go to your slide, and your voice is also high clear, right? Just yes, sir. Right, Mitesh bhai. Yes, sir. गुड इवनिंग ऑल। आज अभी हम वर्किंग एनालिसिस करेंगे अबाउट द निफ्टी एमएनसी इंडेक्स।
बेसिकली निफ्टी एमएनसी इंडेक्स इज कंप्राइज ऑफ टोटल 30 कंपनीज। ये जो कंपनी है जो उसमें शेयर होल्डिंग पैटर्न जो रहेगा मोर देन 50% और मोर विद द कंपनी दैट इज आइडेंटिफाई एज एमएनसी इंडेक्स। लाइक एग्जांपल मारुति सुजुकी इंडिया, जिसके अंदर 56% जो शेयर होल्डिंग है वो सुजुकी मोटर कॉर्पोरेशन का है। नेक्स्ट, सो हाउ वी कैन क्लासिफाई एज अ कंपनी एमएनसी कंपनी। तो वो नॉर्मली एमएनसी कंपनी का जो हेडक्वार्टर रहेगा वो अदर कंट्रीज में रहेगा और उसकी सब्सिडरीज कंपनीज रहेगी, जो मेनी कंपनीज में दे हैव द सब्सिडरीज कंपनीज, दे हैव ऑपरेशन इन नंबर ऑफ कंट्रीज, दे हैव हाई प्रोपोर्शन ऑफ एसेट्स एंड रेवेन्यूज फ्रॉम द ग्लोबल ऑपरेशन एंड द स्टेक होल्डर्स फ्रॉम द डिफरेंट कंट्रीज। नेक्स्ट प्लीज। So MNC sector, these slides basically represent the sector weightage, जिसमें 48% weightage है consumer index का, then automobiles weightage is around 15%, pharma has 8%, IT has 6%, cement has 4%, industrial manufacturing has around 9%, oil and gas is around 2%, financial service around 2%, and service has around 2% weightage with the MNC index. Next, please. These are the top 10 most weightage companies with the MNC index. The first is Britannia, Nestle with the 10%, Hindustan Unilever is a 10%. So total 30% weightage by only three companies with the MNC index. Next. So here we just see the index gram it's calculated on the 1995 to as on date 2020. We can see there is around average 10 to 12% CAGR return is given by the index. Next please. If you compare with our mean Nifty 50, that is also the same, is inception around 10% weight, 10% CAGR return from the Nifty 50 companies, and we can call that MNC company index is also follow the Nifty 50 companies, Nifty 50 index. So, next, sir. So here is the total 30 companies long term, mid term, and short term growth of revenue as well as the profit growth. So we can highlight the major the 5 to 6 companies that outperformed the Nifty MNC index. That is the United Spirits, Hexaware, Abbott, Crisil, Vodafone, Ambuja, PNG, Britannia, and Sanofi. So these are the main companies that outperformed the Nifty MNC index. Next, please. So these are the companies which have the underperformed the Nifty MNC index, with the Kansai, ASEC, Ashok Leyland, Whirlpool, Bata, 3M, Pfizer, Maruti, Honeywell, and Nestle. Next, please. And that emphasis Hindustan Unilever, Colgate, OFSS, Bosch, Cummins, SKF, Glaxo, Castrol, Siemens, AB, and Nippo Life. These are the companies who basically underperform the MNC index. So now we are just looking out the first company, that is United Spirit. So United Spirit has the total return on equity is around 5% over the 10 years, and ICR is 5%. Net profit margin is around 3%, and the revenue growth is 20% for the 10 years, and the profit growth is 5%. So this is basically MNC company has a 20% revenue in the 20% growth in the revenue and 5% growth in the profit. So as compared to we are just compare with the Indian company. So Indian company we can compare is with the UBL. That have the very good ROE compared to the United Spirits is 16%. ICR is more, it is a 19,
And if you compare the growth that compared to the United Spirit, is a revenue growth is 22% and the profit growth is 16%. So with this slide, we can consider that UBL is better than the United Spirit. So we can consider Indian companies compared to the MNC companies. Next, please. So these are the performance of the companies over the period. That will give that gives around 12% CAGR return on equity return. So another company in the MNC index is a Hexaware. That have the 9% is ROE, net profit margin around 24%, and the revenue growth is around 8%, and the profit growth is 17%. So we can compare these companies with Indian companies. TCS, this is the leading company in their sectors. They have very very good revenue, very good ROE is around 19%, and the net profit margin is at 25%, and excellent growth is around 21% in revenue, and the profit growth is 19%. So in this also, in this sector also, we can consider TCS is better than the Hexaware. So we can consider these companies, Indian companies, compared to over the MNC companies. So this is the performance of the equities over the period. Another companies I have choose in the far, I have analysis in the pharma segments, that is Abbott is a MNC companies and the DVC is a Indian company. In this also, the Abbott has a very good return on equity is 28% and net profit margin is 15%. The revenue growth is 18% and profit growth is around 23%. That we can compare with the Indian companies DVS Labs, that have also very good return on equity around 26% with the 26% of net profit margin, and the revenue growth is 19% and the profit growth is around 15%. So in this also we can consider DVS Lab as Indian company over the MNC companies. This is the chart performance, equity performance over the period. Another sectors is another companies is a Britannia and Nestle with the MNC index. In this sector, there is no Indian company is there, but they are not as good as compared to the Britannia and Nestle. They have very good return on equity of Britannia, that 62%, and net profit margin is around 14%, and we can see the growth of revenue around 13%, and the profit growth is 28% over the 10 years. And compared to the Nestle, that is also MNC companies, but that have the return on equity is around 20% with the 16% net profit margin, but that growth is not good as compared to the Britannia. So in this two MNC companies, we can consider Britannia as a, you know, our portfolios. Next, please. This is the performance of the Britannia compared to the Nestle. Another companies from the cement sector, that is Ambuja Cement, is MNC companies versus Ultratech Cement is an Indian company. So in this also, Ambuja Cement has a return on equity is 4 with the 13% net margin, and over a period 14% revenue growth, and 8% is around profit growth. So we can compare this company with the Indian companies Ultratech Cement, that have very good ROE with the 19%, and the revenue growth is at 20%, and profit growth is 18%. So in this also, in this cement sector also, we can consider Ultratech Cement over the Ambuja. This is the performance of the equities. One more company is with the Hindustan Unilever, it is MNC companies that have very good return on equity is around 13% with the 17% margin, with the 9% revenue growth and the 12% of profit growth.
this is the MNC companies that we compare with our Indian companies. Marico has very low return on equity compared to the Hindustan Unilever, but that how the margin is around 17% compared to the as well as Hindustan Unilever. But growth, if you compare the growth, revenue growth is around 14% and the profit growth is around 16%. So we can consider Marico in our portfolio as a Indian company over the MNC companies Hindustan Unilever. This is the performance of the Hindustan Unilever versus the Marico's. Another company is from the paint is a Kansai Nerolac, that is the MNC companies have a return on equity is around 10% with the net profit margin around 11% and have revenue growth is 12% and as well as profit growth is also 12%. So with this MNC company, we can compare Indian companies as Asian Paints, which have very good return on equity is around 28% with the 15% net profit margins. And the revenue growth is very good compared to the Kansai Nerolac, that is 15% in revenue and the 14% in the profit growth. So in this also, we can consider Asian Paint over the Kansai Nerolac. This is the performance chart of the Kansai Nerolac versus Asian Paints. So the conclusion. So MNC company is better or Indian company is better? So in this, we normally suggested that UBL is better than the United Spirit, TCS better than the Hexaware, and the DVC is better than the Abbott's. But in Britannia is better compared to the Indian MNC because Indian company is there, but the fundamentally it is not strong as compared to the Britannia. So we can consider Britannia as in our portfolio in MNC segment, in MNC index. In the cement sector, that is Ultratech Cement, that is Indian MNC there over the Ambuja Cements. Marico we can consider over the HUL. Asian Paints we can consider over Kansai Nerolac. In HDFC, AMC over the Nippon India, that is an emerging sector, and the Relaxo over the Bata India. Thank you, sir. Yeah, wonderful, Mitesh bhai. And after your presentation, after the total presentation is completed, we are going to talk with you again regarding this sector. Right, wherever people would be having query, we are going to discuss it. Right, so sure. Till that time, thank you very much. Thank you. Yes, Jai Kishanji. Thank you, sir. Thank you, Mitesh ji, for the wonderful presentation on MNC and the comparison between the MNCs and the Indian MNCs also. I think the next theme I'm really looking forward to, and this will be presented by Prashant ji is basically based out of Indore and he is a marketing executive working in a pharma company. And he joined the Profit Group and did the training in March this year. So it's wonderful, like the way Prashant ji has developed. And the presentation that he has made, I'm really, really looking forward to it because it consists the India consumption story. So would request Prashant ji to please take over and give a brief introduction about yourself and then your presentation. Thank you. Thank you, Mr. Jai Kishan ji. Am I audible? Hello. Yes, you are audible. Yeah. Yes, I'll request that you make me as a presenter on the screen. Yeah, sure, Prashant ji. Just a minute. Yeah. And sir, please give me the guidelines how to do it. Yeah, no problem. I will just let me first make you presenter. You are on laptop, right? Yeah, sir. Okay. Right. So now you are a presenter.
what you should do, you will be able to see screen written. Right? Just click to the screen, select your presentation and share it. It's very simple. Okay, sir. Okay. Is it visible, sir? No, still screen is not visible. Have you shared it? You will have to share the screen. I am doing, sir, but it's not working. Just a minute. See, what we are supposed to do, I am canceling your presenter mode for a second, right? Because I am explaining you. Just click on the screen. When you will click on the screen, you will able to see share my screen window, right? What we have to do, select the screen, and then below blue button, there will be there where there is written share. As soon as you will click the share, see, can you see my screen? Right. So what I did, I clicked on that share button. So same thing you will have to do. Just again, let us try. It's all right. I am making you presenter again. Okay. So you are a presenter now. Can follow the same steps. Okay, sir. Actually, not able to do. You continue my sheet. Okay. I'll speak by watching that thing. Yes. No problem. Just a minute. So we should go on into the spreadsheet where you have already worked. Right, sir? Just a minute. Let me search your spreadsheet. Okay. I can see now. Let me present it. Okay, hope everybody is able to see. Thank you, sir. Thank you. Now I am starting my presentation. Sir, good evening. Namaskar, Piyush sir, Profit From It family, Mr. Milind sir and Mr. Jay Kishan ji, who are my mentor, and all the listeners. Maine Profit From It family ko lockdown mein join kiya tha. Aur uske baad mein 11 hafton ka purna training liya aur uske paschat Piyush sir ne hame दो थीम दी है जिसके ऊपर रिसर्च करने के लिए कहा है. ये दो थीम है, एक तो ग्रोथ 15 एंड इंडिया कंजम्पशन स्टोरी. तो सबसे पहले हम बात करेंगे ग्रोथ 15. सर इसका डेफिनेशन पे नीचे जाइए. निफ्टी ग्रोथ सेक्टर्स 15 इंडेक्स इज डिजाइंड टू प्रोवाइड इन्वेस्टर्स एक्सपोजर टू द लिक्विड स्टॉक्स फ्रॉम सेक्टर्स ऑफ मार्केट इंटरेस्ट. द इंडेक्स इज इजिली रेप्लिकेट एंड ट्रेडेबल. All the index constituents have derivatives traded on them. The weightage of a single stock is capped at 15%. Sir, pie chart pe jaiye upar. अब ये जो pie chart हमने दिखा है, ये पूरे index का हमको एक झलक में reflection देता है कि इस sector के अंदर क्या-क्या है. तो हम इस sector के अंदर देखते हैं कि इसके अंदर personal product है, फाइनेंस कंपनीज है, प्राइवेट बैंक्स है, फार्मास्यूटिकल कंपनीज है, कार्स एंड यूटिलिटी व्हीकल्स है, टू एंड थ्री व्हीलर है, पर्सनल प्रोडक्ट्स एंड सिगरेट एंड टोबैको है. अब इस थीम को देखने के बाद में मैंने ये जाना कि इसके अंदर सबसे ज्यादा वेटेज जो है फाइनेंस इंडस्ट्री का है और दूसरा वेटेज है पर्सनल प्रोडक्ट का. सर नीचे आ जाइए. अब हम सबसे पहले ये जो 15 स्टॉक दिए हैं, अब प्रश्न ये उठता है कि इस पोर्टफोलियो के अंदर जो थीम बनाई गई है उसके अंदर 15 स्टॉक जो दिए हुए हैं, क्या ये सभी स्टॉक हमें अपने पोर्टफोलियो में रखना है क्या? तो इसका आंसर भी हमें खुद ही ढूंढना पड़ेगा और तब इसका उत्तर हम जान पाएंगे. तो इसका आंसर हम कैसे ढूंढेंगे कि जो मैंने ट्रेनिंग लिया है और उसके अंदर हमको कुछ फंडामेंटल पैरामीटर्स पढ़ाए गए हैं, जैसे सेल्स ग्रोथ देखना, प्रॉफिट ग्रोथ देखना, इसके अलावा आईसीआर देखना, नेट प्रॉफिट मार्जिन देखना और फाइनेंस में एनपीएस देखना. तो उसके आधार पर मैंने इसके अंदर से कुछ कंपनीज चुनी है. तो
तो सबसे पहले हम फाइनेंस सेक्टर की बात करेंगे जिसका इस थीम के अंदर सबसे ज्यादा वेटेज है। सबसे पहले हम फाइनेंस सेक्टर को तीन पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। सबसे पहला प्राइवेट बैंक, दूसरा है हाउसिंग फाइनेंस और तीसरा है एनबीएफसी। सबसे पहले हम चर्चा करेंगे कि प्राइवेट बैंक्स। अब इस पोर्टफोलियो के अंदर आप देखेंगे चार बैंक दिए हुए हैं, एचडीएफसी बैंक, आईसीआईसीआई बैंक, कोटक महिंद्रा बैंक और आरबीएल बैंक। पर इसमें से मैंने ये दो ही क्यों चुने, इनका आधार क्या रहा? तो इनका मैंने पूरा फंडामेंटल और डिटेल स्टडी किया और उसके बाद में ये जाना जो डाटा अभी आपके सामने है, जो लॉन्ग टर्म ग्रोथ 10 साल का है, एचडीएफसी बैंक ने करीबन 23% का सीएजीआर ग्रोथ दिया हुआ है 10 साल के अंदर, और वही आप प्रॉफिट ग्रोथ देखेंगे तो करीबन 25% का लॉन्ग टर्म में दिया हुआ है। सिमिलरली इफ वी कैन गो फॉर कोटक महिंद्रा बैंक, तो यहाँ पर आप देखेंगे कोटक महिंद्रा बैंक ने करीबन 20% का लॉन्ग टर्म सेल्स ग्रोथ सीएजीआर में दिया हुआ है एंड 17% सीएजीआर का प्रॉफिट ग्रोथ दिया हुआ है। एंड आप डाटा उठा के देखेंगे तो ये दोनों ही स्टॉक पास्ट में भी वेल्थ क्रिएटर साबित हुए हैं और आने वाले दिनों में भी ये वेल्थ क्रिएटर साबित होंगे। अब मैं आता हूं हाउसिंग फाइनेंस के ऊपर। इसके अंदर एक राजा कंपनी है जिसको हम हाउसिंग डेवलपमेंट फाइनेंस कारपोरेशन बोलते हैं, जिसको एचडीएफसी ग्रुप के भी नाम से जाना जाता है। और आज जैसे इंडिया में हर व्यक्ति का सपना और गवर्नमेंट का भी इसके अंदर काफी प्रोत्साहन और सहयोग है कि हर व्यक्ति का अपना एक खुद का घर हो, तो इसके अंदर जो है, हेलो हेलो, एम आई ऑडिबल सर? हेलो, क्लियर आवाज आ हेलो सर? हाँ सर, मेरे को डिस्टर्बेंस हुआ, नहीं मुझे किसी का डिस्टर्बेंस आया कि मेरा साउंड नहीं आ रहा। ओके, नो प्रॉब्लम, तो एचडीएफसी को नहीं आ रहा है, काइंडली अपने अपने और पे चेक करें और फिर भी प्रॉब्लम हो एग्जिट होके एंटर हो सकते हैं, बाकी आवाज में कोई प्रॉब्लम नहीं है, इट्स हाई क्लियर। ओके, सॉरी फॉर इंटरप्शन। सो हाउसिंग फाइनेंस में एक एचडीएफसी नाम की राजा कंपनी है, इसका आप जब सेल्स डाटा और फंडामेंटल जब स्टडी करेंगे तो हाउसिंग फाइनेंस में इसके अलावा आपको दूसरी कंपनी नहीं मिलेगी। इसके डाटा स्वयं बयां करते हैं कि इसका जो सेल्स ग्रोथ हुआ पिछले 10 वर्षों में 25% का, जो कि जीडीपी से कहीं ज्यादा है, और प्रॉफिट ग्रोथ हुआ है ऑलमोस्ट 24% के ऊपर। इसने भी अच्छा वेल्थ क्रिएट करके दिया हुआ है और जिस हिसाब से आने वाले समय में इंडिया का ग्रोथ स्टोरी रहेगा और जीडीपी बढ़ेगा, नेचुरली दिस आर द वेल्थ क्रिएटर स्टॉक्स व्हिच यू कैन ऐड इन योर पोर्टफोलियो। अब मैं आता हूं फाइनेंस सेक्टर, जिसको हमने तीन भागों में बांटा था, नॉन बैंकिंग फाइनेंस कॉरपोरेशन, जिसमें बजाज फाइनेंस, इसको मैं कहूंगा कि जेम ऑफ द स्टॉक। अब जेम ऑफ द स्टॉक कहने का मतलब यह है कि जब मैंने इसका डिटेल स्टडी किया था, तो आप इसके अंदर डिटेल स्टडी में सबसे पहले डाटा जो है 10 साल का ग्रोथ आप इमेजिन करो 40% का दिया है, जो आपको बहुत कम कंपनियों में देखने को मिलता है। इसके अलावा प्रॉफिट ग्रोथ जो है करीबन 51% का है, ये भी आपको बहुत कम देखने को मिलता है। अब इसके अंदर एक मैं मजेदार और इंटरेस्टिंग चीज ये बताऊंगा, जब मैं इसका डाटा स्टडी कर रहा था तो 2008 और 19 की मंदी में यह स्टॉक जो है 350 से 43 रुपए पर आके खड़ा हुआ था। उस टाइम उस वक्त इसका ईपीएस था करीबन 9.5 रुपया और आज की रेट में आप ईपीएस जब इसका डाटा स्टडी करेंगे तो देखेंगे कि करीबन 90 रुपए के करीब है। पर ये ईपीएस को हम जब स्टॉक का स्प्लिट और वह देखते हैं बोनस, तो ये ईपीएस जो हो जाता है 900 रुपए के करीब हो जाता है और आज बजाज फाइनेंस का बाजार का प्राइस आप देखेंगे तो करीबन 35,000 रुपए का है। सो यू कैन इमेजिन हाउ मच वेल्थ इट हैज क्रिएटेड। अब मैं आता हूं इसमें दूसरे जो वेटेज दिया हुआ है हमारी थीम के अंदर ग्रोथ 15 में, पर्सनल प्रोडक्ट। अब जैसे मेरे पहले वाले कलीग ने जो है मल्टीनेशनल वर्सेस इंडियन कंपनीज की बात करी है, सेम उसी बात को मैं अलग रूप से दोहराऊंगा। यहाँ मुझे दो कंपनियां दिखी हुई है, हिंदुस्तान यूनिलीवर जो कि एक मल्टीनेशनल कंपनी में और इंडिया में कई वर्षों से ऑपरेट कर रही है और सबसे अधिक मार्केट शेयर इसका है, और दूसरी कंपनी एक गोदरेज कंज्यूमर प्रोडक्ट। अब इनका रिलेटिव कंपैरिजन हम सिर्फ अभी ग्रोथ फॉर्म में ही कर लेते हैं, डिटेल जो है अपन बाद में देखेंगे। तो
हिंदुस्तान यूनिलीवर आप देखेंगे कि इसने मात्र 10 वर्षों में सिर्फ 8% का सेल्स ग्रोथ सीएजीआर में दिया हुआ है और मात्र 12% के करीब प्रॉफिट ग्रोथ सीएजीआर में पिछले 10 वर्षों में दिया हुआ है। अब हम गोदरेज कंज्यूमर पर्सनल प्रोडक्ट का हम देखेंगे तो करीबन 23% का सीएजीआर ग्रोथ इसने पिछले 10 वर्षों में दिया हुआ है और प्रॉफिट ग्रोथ ऑलमोस्ट 20%। अब मल्टीनेशनल कंपनीज के साथ में सबसे बड़ी और निवेशक इसमें जो निवेश करते हैं उनके सामने सबसे बड़ी समस्या ये रहती है कि जो निवेशक रहते हैं उनको पूरा वेल्थ क्रिएशन नहीं मिल पाता इन मल्टीनेशनल कंपनियों के साथ में, क्योंकि उनके शेयर में वही पैसा आता है जो इंडिया के अंदर कंपनी धंधा करती है और जिसका प्रॉफिट आता है। पर वही अपन इंडियन मल्टीनेशनल कंपनी जैसे गोदरेज कंज्यूमर प्रोडक्ट को पर्सनल केयर प्रोडक्ट केयर में देखेंगे तो ये इंडिया के साथ साथ कई और देशों के अंदर इसका व्यवसाय है, ऑपरेटिंग सिस्टम है और वहां से भी जो रेवेन्यू और ग्रोथ जनरेट होता है वो हमारी किटी में आता है। तो मेरी सलाह और रिकमेंडेशन ये है कि हमें इंडियन मल्टीनेशनल और इंडियन कंपनीज में इन्वेस्ट करना चाहिए जहां पर आपको इस टाइप का ग्रोथ दिखेगा। और डेफिनेटली आने वाले दिनों में जब जीडीपी इंडिया का ग्रोथ होगा, मैं काफी आशावान हूँ इस मामले में, तो डेफिनेटली हमारे को वेल्थ क्रिएशन करने से कोई रोक नहीं सकता। अब इसके अलावा कुछ छोटे छोटे सेक्टर है जिनकी चर्चा करना मैं अभी उचित नहीं समझता, जैसे फार्मा सेक्टर में, इसमें मैंने अरबिंदो फार्मा और सिप्ला देखे हैं, पर वो मेरे पैरामीटर जो मुझे ट्रेनिंग में बताए गए थे उसके ऊपर वो खरे नहीं उतरे। और फार्मा कंपनी की, एक इंडियन कंपनी की, हमारे मितेश भाई ऑलरेडी चर्चा कर चुके हैं तो आप उसके ऊपर कंसिडर कर सकते हैं। अब इस सेक्टर का हम अभी करंट निफ्टी के चार्ट से हम कंपैरिजन करेंगे। सर एकदम नीचे जाइए जहां निफ्टी का मैंने चार्ट दिया हुआ है, और नीचे, और नीचे। हाँ सर, ये निफ्टी का जो है आप चार्ट देख रहे हैं, ये जो बड़ी रेड कैंडल दिख रही है ये मार्च का सबसे बड़ा फॉल था जिसके अंदर इसने जो हम मंथली एवरेज एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज जो है 50 मेमा भी तोड़ा, 100 मेमा के करीब हमने सपोर्ट पाया था इसके अंदर। पर आप देखिए कि 2 से 3 महीने में निफ्टी ने वापस 50 मेमा को क्रॉस कर दिया है और निफ्टी अभी अपनी रिकवरी फेज के करीबन 80% रिट्रेसमेंट स्टेज में है। अब हम जाएंगे ग्रोथ 15 थीम के ऊपर। सर ऊपर जाइए, लेफ्ट साइड में है इसका। हाँ, अब ये चार्ट स्वयं बयां करता है कि ग्रोथ 15 स्टॉक यहाँ पर स्ट्रगल कर रहे हैं और इस स्ट्रगल का मुख्य कारण जो मुझे नजर आता है कि ये 50 मेमा को भी अभी क्रॉस नहीं कर पाए। इसका मुख्य कारण है कि जो फाइनेंस सेक्टर जो ग्रोथ 15 में लिया गया है वो अंडर परफॉर्म कर रहा है और उसका प्रदर्शन आप बैंक निफ्टी से भी देख सकते हैं कि लगभग उसी के जैसा है। पर जैसे कि हमारे पीयूष सर हमेशा कहते हैं कि बाय ड्यूरिंग फॉल्स एंड अवॉइड ड्यूरिंग रैलीज, यानी हमें करेक्शन के टाइम बाय करना चाहिए और रैलीज को अवॉइड करना चाहिए। तो मुझे यह लगता है कि अभी फाइनेंस वाले स्टॉक जो है जो मंदी में चल रहे हैं, करेक्शन में चल रहे हैं, इनको हमें अभी एक्यूमुलेट करना चाहिए। इसका एक कारण यह है कि कोई भी कंट्री या कोई भी देश, इंडस्ट्री, गांव, शहर, दुकान, घर बिना फाइनेंस के नहीं चल सकते। आज नहीं तो कल इनको चलना ही है। सो दिस इज द बेस्ट टाइम टू एक्यूमुलेट जब तक इनके अंदर मंदी है, और जब ये रफ्तार पकड़ेंगे तो निफ्टी को भी आउट परफॉर्म कर सकते हैं। अब मैं आता हूं दूसरी थीम, इंडिया कंजम्पशन स्टोरी। सर ऊपर जाइए या इसका सर पाई चार्ट पे जाइए सर। अब यहां पर भी मैंने पाई चार्ट बनाया हुआ है और आप देखेंगे कि इसके अंदर जो इसका डेफिनेशन है, दिस कंस्टिट्यूएट्स द इंडेक्स इज डिजाइन टू रिफ्लेक्ट द बिहेवियर एंड परफॉर्मेंस ऑफ ए डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो ऑफ कंपनीज रिप्रेजेंटिंग द डोमेस्टिक कंजम्पशन सेक्टर्स व्हिच इंक्लूड सेक्टर्स लाइक कंज्यूमर नॉन ड्यूरेबल्स, हेल्थ केयर, ऑटो, टेलीकॉम सेक्टर्स, फार्मास्यूटिकल्स, होटल्स, मीडिया एंड एंटरटेनमेंट एटसेट्रा। कंपनी विद डोमेस्टिक ऑपरेटिंग रेवेन्यू और ऑफ मोर देन 50% आर कंसिडर्ड इलिजिबल फॉर इंक्लूजन इन द इंडेक्स कंप्राइजेस ऑफ 30 स्टॉक। तो इस इंडेक्स के अंदर हम देखेंगे कि 30 स्टॉक्स है और उनके अंदर जो मेन इंडेक्स है वो टेलीकॉम सेक्टर है, डिपार्टमेंटल स्टोर है, पर्सनल प्रोडक्ट है, केयर, कार्स एंड यूटिलिटी सेक्टर है, पैकेज फूड है, फर्नीचर एंड फर्निशिंग, पेंट्स, 2-3 व्हीलर, पैकेज फूड, अदर अपैरल्स एंड एसेसरीज, पर्सनल प्रोडक्ट, सिगरेट एंड टोबेको प्रोडक्ट्स। अब सर नीचे कंपनियों पे आ जाइए।
अब इस सेक्टर के अंदर मैं सबसे पहले अदर अपैरल्स एंड एसेसरीज के ऊपर बात करूंगा। इसमें दो बहुत ही वेल्थ क्रिएटर कंपनी आपको दिखेंगी, एक का नाम है पेज इंडस्ट्रीज और दूसरे का नाम है टाइटन कंपनी लिमिटेड। टाइटन कंपनी लिमिटेड एक टाटा ग्रुप की कंपनी है और दोनों का आप सेल्स ग्रोथ देखेंगे पिछले 10 वर्षों में ऑलमोस्ट 25% के हिसाब से पेज इंडस्ट्री ने ग्रोथ किया हुआ और उतना ही प्रॉफिट ग्रोथ जो है पिछले 10 वर्षों में हुआ है। वहीं हम टाइटन का भी देखेंगे तो 16% सेल्स ग्रोथ सीएजीआर में हुआ है और 20% के करीब प्रॉफिट ग्रोथ हुआ है। तो ये दोनों ही कंपनियां पास्ट में भी वेल्थ क्रिएटर रही है और आने वाले समय में भी इनसे अच्छा वेल्थ क्रिएशन हो सकता है। अब मैं आता हूं खास इमर्जिंग सेक्टर के ऊपर। इमर्जिंग सेक्टर में सबसे पहला नाम है रेस्टोरेंट सेक्टर का, जिसमें एक फंडामेंटली बहुत ही स्ट्रांग कंपनी है जुबिलेंट फूड। जुबिलेंट फूड के फंडामेंटल जो है वो हमारे सब पैरामीटर के ऊपर फिट बैठते हैं। जैसे कि सेल्स ग्रोथ देखा जाए तो करीबन 25% से ज्यादा पिछले 10 वर्षों में, 25% प्रॉफिट ग्रोथ दिया हुआ है, एकदम ऑलमोस्ट डेब्ट फ्री कंपनी है। इसका नेट प्रॉफिट मार्जिन भी काफी अच्छा है और ऑलमोस्ट डेब्ट फ्री होने के कारण इसका आईसीआर कवरेज भी अच्छा है। सर वहीं रहने दीजिए। और इस कंपनी की सबसे बड़ी विशेषता ये है कि आज की डेट में भले लॉकडाउन हो या ना हो, लोगों को इसकी जरूरत हो, होम सर्विस भी देते हैं और नए नए आउटलेट्स इंडिया के अलावा या इंडिया के आसपास के कंट्री लाइक बांग्लादेश और श्रीलंका में भी खोल रहे हैं। तो नेचुरली इन्होंने पब्लिक की और नई जनरेशन की नब्ज पकड़ ली है और मेरे हिसाब से आने वाले दिनों में ये इमर्जिंग सेक्टर जुबिलेंट फूड इसकी ये कंपनी है बहुत कमाल दिखाएगी। अब मैं आता हूं एक और इमर्जिंग सेक्टर डिपार्टमेंटल स्टोर एवेन्यू सुपरमार्ट के ऊपर, जिसको डी मार्ट के नाम से भी जाना जाता है। नीचे आइए सर। या सर डी मार्ट, अब इसके आप जब फंडामेंटल स्टडी करके देखेंगे तो जब से इसका आईपीओ आया है और उसके पहले से आप देखेंगे कि इस कंपनी ने पिछले 8-9 वर्षों में करीबन जो है ऑलमोस्ट 36% का सीएजीआर ग्रोथ सेल्स में दिया हुआ है और ऑलमोस्ट 47% का सीएजीआर ग्रोथ प्रॉफिट में दिया हुआ है। दिस इज ऑल्सो ए वंडरफुल कंपनी और ये भी हमारे सभी पैरामीटर के ऊपर खरी उतरती है, ऑलमोस्ट डेब्ट फ्री, आईसीआर कवरेज भी अच्छा है और आने वाले दिनों में जैसे जैसे इनका एक्सपांशन होगा तो प्रॉफिट मार्जिन भी इनके और अच्छे होंगे। अब मैं आता हूं डिस्टिलरी एंड ब्रिवरेज सेक्टर के ऊपर। सर यूबीएल पे जाइए सर ऊपर। अब इसके अंदर मुझे दो कंपनियां मिली है जिनका मैंने कंपेरेटिव स्टडी किया हुआ है। अब आप देखेंगे कि यूबीएल और मैकडोवेलेन, जिसको यूनाइटेड स्पिरिट्स के नाम से भी जाना जाता है, और अभी हमने कंपैरिजन देखा इंडियन मल्टीनेशनल सॉरी मल्टीनेशनल वर्सेस इंडियन कंपनी, तो आप डाटा जब सर्च करोगे तो आपको खुद ही विश्वास हो जाएगा कि कौन सी कंपनी अच्छी और कौन सी बुरी है। अब आप यहां देखेंगे नो डाउट यूनाइटेड ब्रीवरीज ने यानी मैकडोवेल ने ऑलमोस्ट 20% का रेवेन्यू ग्रोथ दिया हुआ है पिछले 10 साल में, पर आप प्रॉफिट ग्रोथ की जहां बात आती है वो सिर्फ 5% है। और वहीं हम ऊपर यूबीएल को कंपेयर करेंगे, ऑलमोस्ट इसने यूबीएल ने 22% का सीएजीआर ग्रोथ सेल्स में दिया है पिछले 10 वर्षों में और ऑलमोस्ट 16% का सीएजीआर प्रॉफिट ग्रोथ दिया हुआ है। अब इतना प्रॉफिट ग्रोथ में डिफरेंस कैसे मिल रहा है अपने को यूनाइटेड स्पिरिट या मैकडोवेल या यूनाइटेड ब्रिवरीज के अंदर, तो इसका सीधा कारण मुझे नजर आता है डेप्ट। यदि कंपनी के ऊपर डेप्ट बर्डन होगा तो आपके मुनाफे का पैसा आप नहीं ले जा पाएंगे, वो बैंक ले जाएगी। इसलिए हमें ऐसी कंपनियां चूज करना है जो कि डेप्ट फ्री हो। राइटली सेड सर। इसके अलावा और दूसरे सेक्टर दिए हुए हैं, जैसे कि मेनली मेरे कलीग जो है पैकेज फूड इंडस्ट्री का पहले ही जिक्र कर चुके हैं। बाकी अभी मैं फोर व्हीलर और ऑटो कार यूटिलिटी सेक्टर में, क्योंकि ये पिछले 2-3 साल से मंदी में ही चल रहा है। इसके अलावा 2-3 कंपनियां इस सेक्टर के अंदर आप देखेंगे, हेवल्स है जो अदर इलेक्ट्रिकल और यूटिलिटीज है, इन्होंने भी अच्छा जीडीपी से परफॉर्म किया हुआ है। और इसके अलावा एक वोल्टास है। एक सेक्टर और रह गया है एयरलाइंस, जिसके अंदर इंटर ग्लोब एविएशन है, इंडिगो। ये भी आप देखेंगे कि इसने रिमार्केबल ऑलमोस्ट इमर्जिंग सेक्टर है 30% का ग्रोथ दिया हुआ है 10 सालों में,
पर जहां हम प्रॉफिट ग्रोथ की बात देखेंगे तो मात्र डी ग्रोथ दिख रहा है। अब ऐसा क्यों इस इंडस्ट्री के अंदर? तो हमें मालूम है कि ये इंडस्ट्री बहुत सारे लीज के ऊपर और डेप्ट के ऊपर चलती है, तो प्रॉफिट इनके कंसिस्टेंट नहीं होते, और कोरोना पीरियड ने इसको और मार दिया हुआ है। तो जब भी हम इन्वेस्ट करें, हमें नो डाउट ये रखना चाहिए, पर 1% से ज्यादा इस सेक्टर में हमें ज्यादा इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए, जब तक कि हमारे पैरामीटर के हिसाब से इनके फंडामेंटल नहीं होते हैं। अब इस सेक्टर का मैं नीचे वापस निफ्टी के चार्ट से कंपैरिजन करना चाहूंगा। सर नीचे जाइए प्लीज। सही है, बस ऊपर ही है। निफ्टी का चार्ट ऑलरेडी आपने दे रखा है, जो 80% रिकवरी अभी तक दिखा चुका है। ये भी जो है निफ्टी को ऑलमोस्ट ये थीम जो है फॉलो कर रही है, और आपने ये देखा होगा कि गिरावट के दूसरे में ही इस महीने में ही इसने 50 MEMA जो है मूविंग मंथली एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज इसने टच कर लिया है। तो जिस हिसाब से अपना जीडीपी बढ़ेगा, ग्रोथ बढ़ेगा, नेचुरली ये सेक्टर आने वाले दिनों में और ये कंपनियां परफॉर्म करेगी। मेरा डिस्क्लोजर ये है कि ये स्टॉक जो मैंने डिस्कस किए हैं, ये मेरे पास हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते हैं। तो स्टॉक बाइंग के लिए और खरीदने के लिए आप अपन स्वयं अपना एनालिसिस करिए, ये कहकर मैं अपना प्रेजेंटेशन खत्म करता हूँ। सबसे पहले धन्यवाद जो उन्होंने मुझे इतना बढ़िया पीयूष सर को और प्रॉफिट फ्रॉम इट फैमिली को, जो इन्होंने मुझे अच्छा इतना अच्छा नॉलेज दिया है शेयर एनालिसिस के प्रति। थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू वेरी मच। बहुत बहुत धन्यवाद प्रशांत जी आपका, और मैं जय यस किशन जी से कुछ कहना चाहूंगा। जय किशन जी, जय हाँ जी सर। किशन जी, ये टीचर है कि स्टूडेंट है? कितना सर कमाल का प्रेजेंटेशन है इनका, बहुत बढ़िया स्पीच इन्होंने बहुत बढ़िया समझाया है, और हाई क्लियरिटी के साथ, राइट? जय किशन जी, आप लोगों ने बहुत बढ़िया काम किया, धन्यवाद। यस, माइक इज विद यू नाउ। जय किशन जी, कष्ट सब आपको और मिलन जी को जाता है। मैं चाहूंगा जय किशन जी, यहाँ पे आप तीनों जो सेक्टर पे हमने डिस्कस किया ना, चलिए ये बात तो रखी थी मल्टीनेशनल पे मितेश भाई ने, और प्रशांत खरे जी ने ग्रोथ 15 और कंजप्शन पे, तो मैं चाहूंगा आपके रिमार्क इन तीनों सेक्टर के ऊपर, क्या आप कुछ इसमें ऐड करना चाहोगे जय किशन जी? आई थिंक जो सबसे पहला सेक्टर था एमएनसी का, उसमें हम लोगों ने यही कोशिश की ये दिखाने की कि एमएनसी कंपनीज ग्रो कर रही हैं इंडिया में, पर उनका स्लाइट लिमिटेशन हो जाता है, क्योंकि वो लोग का सिर्फ जो जो सेल्स और रेवेन्यू और प्रॉफिट्स आती हैं वो सिर्फ इंडिया सेल्स से ही आ रही हैं, वेयर एज इंडियन एमएनसीज हैव द पोटेंशियल कि वो बाहर जाके इंडिया से भी बेच सकती हैं और रेवेन्यूज अपने ग्रो कर सकती हैं एंड प्रॉफिटेबिलिटी। तो इसका हम ने कोशिश किया मितेश जी ने कि वो कंपैरिजन देने के लिए, ताकि सबके लिए काफी क्लियर हो कि पोटेंशियल इंडियन एमएनसीज में भी है, क्योंकि हिस्टोरिकली हम लोग एमएनसीज में ज्यादा ध्यान देते हैं और ज्यादा इन्वेस्टमेंट्स देखते हैं, बट जो ग्रोथ है वो अभी भी इंडियन एमएनसीज कर सकती हैं इन द फ्यूचर। सो इन दिस सेक्टर हमने ये कहने की कोशिश की, और इसमें जो मेन जो कंपनीज जो है, जैसे उन्होंने डिस्कस किया ब्रिटानिया है, ये क्या बोलते हैं, नेस्ले नेस्ले और ब्रिटानिया का उसने कंपैरिजन दिखाया। इवन इवन इन इन द पेंट सेक्टर उसने एशियन पेंट्स का दिखाया। इन द फार्मा सेक्टर डिविस का जिस तरह से ग्रो कर रहा है, इन द आईटी सेक्टर टीसीएस जिस तरह से ग्रो कर रहा है, इन कंपेयर टू हेक्सावेयर विच इज ए मल्टीनेशनल कंपनी, दैट्स रियली गुड एंड अमेजिंग। फिर जो नेक्स्ट था प्रशांत जी का, दोस टू सेक्टर्स वर रियली रियली इंटरेस्टिंग। प्रशांत जी इज जस्ट सिंपली ए ब्रिलियंट ओरेटर, और उन्होंने जिस तरह से प्रेजेंट किया वाकई में लाइक लाइक आई लव्ड हियरिंग हिम
and both his sectors were, or both his themes were really, really good. And I think we kept the best for the last, like even in the growth 15, जिस तरह से उन्होंने एक्सप्लेन किया कि जो फाइनेंस सेक्टर का वेटेज है एंड एट द मोमेंट फाइनेंस सेक्टर इतना परफॉर्म नहीं कर रहा है ड्यू टू कोविड और एनपीएस आने के चांसेस हाई हैं इस वजह से। बट अगर अगर हम लोग दूसरे पर्सपेक्टिव से देखें तो इनमें अभी अपॉर्चुनिटी भी है एंड इफ वी स्टार्ट अक्यूमुलेटिंग दी शेयर्स नाउ most of these finance companies in 3-4 years will be growing a lot, especially the private banks और जो पब्लिक पब्लिक आज के तारीख में अगर हम लोग देखें कि पब्लिक सेक्टर बैंक्स दे कंट्रोल ऑलमोस्ट 60% ऑफ द मार्केट शेयर एंड ये प्राइवेट बैंक्स का है बिटवीन 30-35%। इन द नेक्स्ट 10 ईयर्स ये चीज पूरा रिवर्स हो जाएगा, प्राइवेट बैंक्स वुड बी हैविंग ऑलमोस्ट 60% और मोर शेयर और पीएसयूज का मार्केट शेयर कम होगा। सो यू कैन इमेजिन द अमाउंट ऑफ वेल्थ दैट इज देयर टू बी क्रिएटेड इन दिस सेक्टर। एंड ये प्रशांत जी ने बहुत बढ़िया तरीके से एक्सप्लेन किया बैंक्स का, प्राइवेट बैंक्स का, हाउसिंग फाइनेंस कंपनी का, बजाज फाइनेंस का। पर्सनली इट्स अ गुड अपॉर्चुनिटी एट द मोमेंट टू लुक इनटू दीज शेयर्स, एनालाइज देम एंड दे अवेलेबल एट वेरी गुड वैल्यूएशंस। और फिर इनका जो इंडिया ग्रोथ, इंडिया कंजम्पशन है, इसका सभी लोग वेट कर रहे हैं। एवरीबडी इज एक्सपेक्टिंग दिस कंजम्पशन स्टोरी विल प्ले आउट इन ओवर द नेक्स्ट डेकेड एंड ऑल मोस्ट ऑफ दीज कंपनीज इन दिस सेक्टर विल रियली ग्रो। एंड इफ वी हैव इन्वेस्टेड एज पीयूष सर हैज टॉट अस, लाइक इफ वी स्टार्ट एनालाइजिंग एंड start investing in these companies will surely create a lot of wealth. राइट सर, सो यू आर एब्सोल्युटली करेक्ट जय किशन जी। आपने, आपके स्टूडेंट्स ने, सबने बढ़िया काम किया और जो आपने जो कमेंट्स रखे हैं वो भी प्रॉपर है एंड आई एम कन्विंस विथ योर कमेंट्स विच यू हैव पुट इन ऑल द थ्री सेक्टर्स। मैं आप ही के साथ डॉक्टर मिलिंद जी से भी पूछना चाहूंगा। मिलिंद जी, यस, कैन यू अनम्यूट योरसेल्फ? या गुड इवनिंग सर। क्या मिलिंद जी, मिलिंद जी, जो भी बातें मितेश भाई ने रखी, हाँ सर, प्रशांत जी ने रखी और उन दोनों को के संबंध में जय किशन जी ने भी अपने कमेंट्स रखे, हाँ आप सर, क्या कहते हो? इनमें से कौन सी चीजों से आप कन्विंस हो, कौन सी से नहीं हो, कुछ इस पे रोशनी डाल सकते हो? हाँ डेफिनेटली सर। जैसे कि मितेश मितेश भाई ने बताया हमें कि एमएनसी कंपनीज का और इंडियन कंपनी का जो उन्होंने बेहतरीन कंपैरिजन किया वो रियली आई ओपनिंग है। एमएनसी कंपनी जो भारत में है वो ऑलरेडी एक्सपांड कर चुकी है, तो उस हिसाब से अगर हम देखें तो उनका एक्सपेंशन एक लिमिट सेचुरेशन तक। लेकिन भारत की जो कंपनियां है, जैसे कि हम अगर कंपेयर करें तो टीसीएस का ग्रोथ जिस तरीके से हो रहा है वो एक्सावेयर से ज्यादा रिटर्न इन्वेस्टर को दे रहा है। अबॉट का ग्रोथ एक सैचुरेटेड है क्योंकि वो काफी पुरानी कंपनी है तो मैच्योर हो गई है ज्यादा, बट डिवीज का अलग अलग कंट्रीज में ज्यादा से ज्यादा एक्सपेंशन हो रहा है। तो इस तरीके से हमें देखना चाहिए कि अंबुजा सीमेंट की जगह हम अल्ट्राटेक सीमेंट में वेल्थ क्रिएट हो सकती है। जैसे एशियन पेंट्स, भारत का पॉपुलेशन ज्यादा है और रेसिडेंस मतलब घरों की रिक्वायरमेंट भी उतनी रहती है, तो उस हिसाब से कंसाई नेरोलैक की जगह हम एशियन पेंट को भी प्रेफर कर सकते हैं। और एएमसी जो सेक्टर है वो इमर्जिंग सेक्टर है, मतलब अभी तक सेविंग का कंसेप्ट इंडिया में सिर्फ मतलब हाउसिंग, घर लेना और सोना लेना इतना ही था, लेकिन अभी इक्विटीज में लोगों का इंटेंशन काफी अच्छा सारा बढ़ चुका है। तो एसेट मैनेजमेंट कंपनियां है ये जो इमर्जिंग सेक्टर में आती है, तो दीज आर वेरी गुड कंपनीज एंड उसके मार्जिन भी अगर हम देखेंगे तो एएमसी के मार्जिन अराउंड 45-50% है जो कि अमेजिंग है, क्योंकि किसी भी बिजनेस में
और वो एसेट लाइट मॉडल में आती है, मतलब उनके पास कोई प्रोडक्शन का ये नहीं है, उनके पास एक्सपेंस रेशियो बहुत कम हो गया है ऑनलाइन इन्वेस्टमेंट की वजह से। तो HDFC AMC एक इमर्जिंग सेक्टर है जिसमें अच्छी वेल्थ क्रिएट कर सकते हैं। अगर हम देखें ये इंडियन कंपनी एंड MNC कंपनी, तो हमें इंडिया की ग्रोथ स्टोरी पे बिलीव करके वी शुड डेफिनेटली गो फॉर इंडियन मल्टीनेशनल कंपनीज। राइट मिलिन भाई, और एक सवाल आपसे, यस सर। जैसा यहाँ पे इन लोगों ने बात रखी कि चलो TCS है, TCS एक पुराना कंपनी है, एशियन पेंट एक पुराना कंपनी है, इन कंपनियों ने जबरदस्त रिटर्न दिए हैं, लेकिन एक प्रश्न आता है कि आने वाले समय में भी दे पाएंगे? आपको क्या लगता है? सर जरूर दे पाएंगे। जैसे भी हम किसी स्टूडेंट का परफॉर्मेंस देखते हैं कि अगर वो 10वीं में अच्छे मार्क लाया है, 12th में लाया है, तो आगे भी परफॉर्म अच्छा करेगा। पहली चीज तो ये है, अगर हम पूरे वर्ल्ड का मैप देखें तो पूरे वर्ल्ड में टेक्नोलॉजी कंपनी सबसे ज्यादा परफॉर्म कर रही है। अगर हम US में भी देखें तो माइक्रोसॉफ्ट अच्छा चल रहा है, तो TCS को हम भारत का माइक्रोसॉफ्ट जरूर कह सकते हैं। एक IT कंपनी जो है वो इंडिया में सबसे अच्छा कर रही है, और इंडिया का पॉपुलेशन ग्रो हो रहा है, अलग अलग टाइप के बिजनेस है। एंड अगर हम कोरोना का भी रेफरेंस ले ले तो अगर हम देखेंगे तो मोस्ट ऑफ द बिजनेस ऑनलाइन हो रहे हैं, और उनके लिए सॉफ्टवेयर की रिक्वायरमेंट रहती है, और TCS में आउटसोर्सिंग का भी काम रहता है। सो मुझे ये डेफिनेटली लगता है कि ये कंपनियां अगले 10-20 साल और अच्छा चलेगी, और आज जो हम उसमें इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं उतना ही पैसा हमें हर साल डिविडेंड में देती रहेगी। बिकॉज हम अगर US मार्केट की हिस्ट्री देखें तो वहां कंपनियां 100-100 साल से है, और लोगों को आज भी अच्छा मतलब रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट दे रही है। तो डेफिनेटली ये कंपनियां सर और अच्छा चलेगी और बेहतरीन परफॉर्म करेगी, और काफी अभी भी क्रिएट होनी बाकी है। राइट, सही बात है मिलिन भाई। यहाँ पे आपने भी जो अपनी कमेंट्स रखी, प्रशांत जी के सेक्टर पे हो या मिकेश भाई के सेक्टर पे हो, मैं एक यहाँ पे लाइव आपके साथ एक्सपीरियंस शेयर करना चाहूंगा कि जब दशक पहले मैं निवेश करता था, तो मुझे सही बोलूं तो मुझे बहुत डर लगता था HDFC बैंक में। दशक पहले TCS में मुझे डर लगता था, मुझे एशियन पेंट में डर लगता था। मैं जब निवेश कर रहा था, मुझे ध्यान है जब एशियन पेंट का भाव उस समय 5,500 हुआ करता था। राइट, मे बी मेनी इन्वेस्टर फ्रॉम यू नो कि एशियन पेंट ने बाद में स्प्लिट किया, बोनस दिया, दैट इज द रीजन देयर प्राइस इज डाउन राइट नाउ। बट इन रियल टर्म देयर प्राइसेस वर हाई। आई यूज्ड टू वरी कि क्या एशियन पेंट 5,500 से क्या ये 50,000 होगा। देयर वॉज अ बिग क्वेश्चन, मुझे डर लगता था। HDFC बैंक का भी भाव बहुत था, ये तो अभी स्प्लिट बोनस के कारण है, क्या HDFC बैंक और चलेगा। तो मैं जो डरता था, आज मुझे 10 साल बाद ये लग रहा है कि वो मेरा डर वाजिब नहीं था, क्योंकि मुझे ये सोचना चाहिए था कि अगर बैंक्स यानी प्राइवेट बैंक्स इंडिया में और बढ़ेगी तो वही बैंक आगे चलने वाली है जो क्वालिटी सर्विस दे रही है, जिनके क्वालिटी मैनेजमेंट है। कोटक HDFC बैंक ने क्वालिटी मैनेजमेंट दिया, अच्छी सर्विस दी, देखो आज ये दोनों बैंक कितनी ऊपर है, तो जरूर वेल्थ क्रिएशन हुआ। तो मैं यूं ही घबरा रहा था, क्योंकि मुझे पता नहीं था कि इंडिया तो पैदा हुआ है 2000 में, है ना, हमारा लिबरलाइजेशन ही अभी 2000 में हुआ है, तो भारतीय कंपनी तो अभी बच्ची है। अभी हमारे पास कोई कंपनी नहीं है जो लाख करोड़ का प्रॉफिट कर रही हो। तो अगर मैं ये कहता हूँ TCS बहुत बड़ी हो चुकी है, HDFC बैंक बहुत बड़ी हो चुकी है, तो ये गलत बात है। अभी गैप फिल होनी बाकी है, हम भारत की जो बड़ी कंपनियां है उन्हें और बड़ा होता हुआ देखेंगे आने वाले 10 साल में। हमारे पास ऐसी कंपनियां होगी जो लाख करोड़ के प्रॉफिट कर रही होगी। तो हमें अपने आप से प्रश्न करना चाहिए, वो कौन होगा जो लाख करोड़ पहुंचेगा। तो घबराइए नहीं, अगर IT में कोई कंपनी को बड़ा बनना है तो कोई डाउट नहीं है, TCS जैसी कंपनियां बड़ी बनेगी। अगर सीमेंट में कोई कंपनी को बड़ा बनना है, नो डाउट अल्ट्राटेक श्री सीमेंट टाइप ऑफ कंपनी कुड ग्रो। इफ पेंट इंडस्ट्री इज और गोइंग टू ग्रो, और मकान बनेंगे, अभी तो मकान ही नहीं बने इंडिया में, खाली 30% लोग सिटी में रह रहे, अभी तो और अर्बनाइजेशन होगा। राइट, तो जब सोचो पेंट और बढ़ने वाला है तो कौन सी कंपनी आगे बढ़ेगी? क्या एशियन पेंट बंद हो जाएगी?
नो डाउट भी ब्रिटानिया ने शुरुआत की है। सोचो मुझे 10 साल पहले ब्रिटानिया में भी डर लगता था, अब ये मुझे डरना डरना चाहिए था 10 साल पहले। मैं सोचता था कि ये नहीं चली तो 10 साल से चल रही है, ये 10 साल नहीं चली तो। लेकिन जब मैंने मेरी आंखों को और फोकस किया डेवलप कंट्री की ओर, तो पता चला कि ये सारी कंपनियां 100-100 साल से चल रही है। भारत एक डेवलपिंग कंट्री है, यहाँ की बड़ी कंपनियां बड़ी बिल्कुल नहीं है, ये सही मायने में छोटी कंपनियां है। ये कंपनियां बहुत बड़ी होगी क्योंकि इंडिया 3 ट्रिलियन से 10 ट्रिलियन जाता है, तो इन्हीं छोट बड़ी कंपनियों को और बड़ा का बनना है। और दूसरी बड़ी चीज ध्यान से सुनिएगा, सारे निवेशक को मैं ये बात कहूंगा, वो सारे सेक्टर जो इमर्जिंग है, मैं ध्यान से सुन रहा था कि जहां जहां पे प्रशांत जी नए सेक्टर की बात कर रहे थे, उन्होंने वेटेज दिया इमर्जिंग सेक्टर को, मितेश भाई ने वेटेज दिया इमर्जिंग सेक्टर को। सो डोंट फॉरगेट योर इमर्जिंग सेक्टर, आपका सबसे बड़ा पैसा इमर्जिंग सेक्टर में बनने वाला है। सो डोंट फॉरगेट योर इमर्जिंग सेक्टर। यहां मैंने देखा कि HDFC AMC में जय किशन जी ने भी बात रखी, उन्होंने इमर्जिंग बताया, प्रशांत जी ने भी इमर्जिंग बताया, मितेश जी ने बताया और मिलिंद जी ने, तो उनकी बात गलत नहीं है। पिछले 10 साल में देखो, 10 साल पहले मेरे को जुबिलेंट लाइफ मिली, जुबिलेंट फूड मिली, जो इमर्जिंग सेक्टर की कंपनी थी, जो एक नया सेक्टर था, पर हाई ग्रोथ मिला कि नहीं मिला। आज का इमर्जिंग सेक्टर पे ध्यान दो, देखो कौन सा इमर्जिंग सेक्टर है जो आने वाले 10-15 साल में जबरदस्त चल सकता है। अब इसका जवाब आपको कहां से मिलेगा? देखो पहली चीज, मल्टीनेशनल और इंडियन मल्टीनेशनल का आपने बड़ा सुंदर साथा से आपने कंपैरिजन किया है, आई एम एब्सोल्युटली एग्री। यहां पे मैं एक और चीज कहूंगा कि जब आप दोनों को कंपेयर करोगे तो मल्टीनेशनल कंपनियां हाथी है इंडियन कंपनियों के सामने। देखो सही में हम HUL और मेरी को तो कंपेयर नहीं कर पाएंगे क्योंकि HUL 50 साल से इंडिया में कमा रहा है, मैरिको की शुरुआत लेट हुई, गोदरेज कंज्यूमर की शुरुआत लेट हुई, तो हम नहीं कह सकते हैं कि गोदरेज कंज्यूमर क्यों तुम्हारा ROE कम है। कह सकते हैं? नहीं कह सकते, क्योंकि जब HUL ने धंधा डाला, दे नीड लेस इक्विटी, बट वेन मैरिको वेन गोदरेज कंज्यूमर स्टार्टेड देयर बिजनेस, दे नीड मोर इक्विटी, राइट? तो इनको हम ROE में नहीं कह सकते तुम्हारा ROE क्यों कम है। दूसरी बात, जब जब मंदी आएगी तब तब मल्टीनेशनल का भार ज्यादा ऊपर होगा, मल्टीनेशनल ज्यादा अच्छा परफॉर्म करेगी मंदी में। क्यों? क्योंकि ये सब डेब्ट फ्री कंपनियां है, ज्यादातर मल्टीनेशनल कंपनियां, ये हाथी है, तगड़ी है, बरसों से कमा रही है, पर इनको मार एक जगह जरूर पड़ रहा है और वो है ग्रोथ में। दोस्तों जब तक क्वालिटी और ग्रोथ दोनों का कॉम्बिनेशन हम नहीं करेंगे तब तक वेल्थ नहीं बनेगी। तो आने वाले समय में इंडियन मल्टीनेशनल तगड़ा ग्रोथ करेगी। क्वालिटी कंपनी ढूंढो, निवेश करो, पैसा बनना ही है, राइट? कंजप्शन में जो आपको बात रखी प्रशांत जी ने, 100% आई एम एग्री विथ हिम, ही हैज डन वेरी वेरी गुड होमवर्क, राइट? देखो कंजप्शन में, कंजप्शन एक ऐसी चीज है जहां पे जबरदस्त वेल्थ बनेगी। ढूंढो यहां पे, एक प्रश्न अपने आप को पूछो कि ये कंज्यूम कौन करने वाला है। इंडिया में कंज्यूम करने वाला है मिलेनियल। प्रशांत जी बोलेंगे मैं सोचूं कि मैं क्या कंज्यूम करूंगा, तो उनकी उम्र होगी 50 ईयर, राइट प्रशांत जी? तो प्रशांत जी अगर अपने हिसाब से सोचेंगे ना कि क्या कंज्यूम होगा, तो गलत पढ़ सकते हैं। पीयूष पटेल, आई एम 56 सर नाउ, 56 56, तो अब तक 56 हो गए, अब तक 56। तो प्रशांत जी गलत पढ़ सकते हैं अगर वो अपने हिसाब से सोचे। मैं गलत पढ़ सकता हूँ, मेरी उम्र 42 है, मैं सोचूंगा कि भाई क्या कंज्यूम होगा, मैं गलत हो सकता हूँ, पर मुझे सोचना होगा मिलेनियल के दिमाग से, क्योंकि 70% पॉपुलेशन मिलेनियल की है, 32 साल वालों की। तो 32 साल वाले लोगों से दोस्ती बनाए और जाने कि ये लोग पैसे को कहां खर्चते हैं। मैं पूरे भार पूर्वक ये कहना चाहूंगा, ये लोग
हाईली हाइजेनिक प्रोडक्ट यूज कर रहे हैं, ये लोग क्वालिटी प्रोडक्ट यूज करना चाहते हैं, तो सोचो इन पूरे सेक्टर में क्वालिटी कौन दे रहा है। आने वाले समय में कंपनियां भी क्वालिटी पे जाएगी, ध्यान रखना। 2030 का इंडिया का निवेशक ये नहीं सोचेगा कि लाख रुपए की गाड़ी कौन बना के दे, मुझे सस्ती गाड़ी नहीं चाहिए, पर वो जरूर सोचेगा कि मुझे मर्सिडीज बीएमडब्ल्यू ऑडी लेनी है, क्योंकि उनके पास पैसा भी होगा, राइट। तो लोग भाव नहीं देखेंगे, लोग क्वालिटी देखेंगे। क्वालिटी प्रोडक्ट कौन बनाता है इस पे जरा ध्यान रखना। आज के मिलेनियल दोनों कमा रहे हैं, हस्बैंड वाइफ दोनों कमा रहे हैं, तो ये सोचो अगर हस्बैंड वाइफ दोनों कमा रहे हैं तो कौन सी प्रोडक्ट चलेगी? पैकेज फूड चल सकता है कि नहीं? संडे टू संडे हस्बैंड वाइफ सोच सकते हैं कि नहीं कि हमको रेस्टोरेंट में जाना है, राइट। अब वो रेस्टोरेंट में कैसे जाएंगे? क्या सस्ते रेस्टोरेंट में जाएंगे? हरगिज नहीं। कमा रहे हैं, इंडिया कमा रहा है, इंडियन की इनकम बढ़ रही है, तो इनमें ढूंढो कौन देता है हाई क्वालिटी कंपनीज, और वहां पे हम निवेश करेंगे तो जरूर सक्सेस मिलेगी दोस्तों, राइट। आई एम एक्सट्रीमली हैप्पी विद द प्रेजेंटेशंस डन बाय मिस्टर प्रशांत खरे, मिस्टर मितेश भाई। मैं एक प्रश्न मितेश भाई से पूछना चाह रहा हूं। जब आप प्रेजेंटेशन कर रहे थे मितेश भाई, मेरे मन में वो प्रश्न था, पर मैंने सोचा आपको बाद में मैं पूछूंगा, राइट। मितेश भाई, आपने जो आरओई लिखा है यहाँ पे, तो ये रिटर्न ऑन पेड अप इक्विटी है कि ये रिटर्न ऑन टोटल इक्विटी है मितेश भाई? पेड अप इक्विटी। अच्छा, पेड अप इक्विटी है, ओके। तो मतलब कहने का ये है कि 28% नहीं है, 28 गुना है। यस सर, यस, 28 टाइम्स, यस। ओके, मेरे को लगा शायद ये रिटर्न ऑन टोटल इक्विटी है। चलिए, बहुत मेरा आपके ना आपने मेरा क्वेरी सॉल्व कर दिया। तो इतनी बात, कितनी सिंपल सी बात है कि एशियन पेंट के निवेशक ऑलरेडी 28 गुना हर साल कमा रहे हैं, पर हम भूल जाते हैं कि इन लोगों ने बरसों पहले निवेश किया है। हमें भी समय तो देना होगा ना। मैं सोचूंगा कि यार कौन सी कंपनी का रिटर्न ऑन इक्विटी अच्छा है और मुझे अगले साल फ्यूचर में कमाना है, ऑप्शन में कमाना है, काम नहीं बनेगा। मेरे को भी एक, देखो एक फैक्ट बात है, समय तो देना पड़ेगा दोस्त। समय दिए बगैर मुझे वेल्थ चाहिए तो ये बात मुश्किल है। समय दिए बगैर आप प्रॉफिट कर सकते हो, वेल्थ के लिए समय देना होगा, और वो समय ब्याज भी है। हम जो निवेश करेंगे, देखो कोई भी कंपनी ले लो, जो मितेश भाई ने यहाँ पे बताई मैरिको के निवेशकों ने 8 गुना निवेश, जो निवेश किया था उसका 8 गुना आज कमा रहे, हम उसे हिंदुस्तान लिवर से कंपेयर नहीं कर सकते, क्योंकि हिंदुस्तान लिवर तो आजादी के पहले के समय से इंडिया में माल बेच रहा है, राइट। तो ये लोग तगड़ा ही कमा रहे, पर देखो मैरिको के निवेशक भी कम नहीं है, इन्होंने अभी शुरुआत की। देखो पैराशूट जैसी कितनी बढ़िया प्रोडक्ट दी इंडिया को, इनकी भी कई प्रोडक्ट इंडिया में फेमस है, पर आप कहोगे कि मैरिको ने वेल्थ क्रिएट नहीं करके दी? 8 गुना हर साल कमाई, दिस इज वेल्थ क्रिएशन। यहाँ कहीं पे भी हमने भाव डिस्कस नहीं किया है, तो दोस्तों खाली भाव का कोई लेना देना नहीं है, बराबर कि नहीं? तो वंडरफुल प्रेजेंटेशन बाय एवरीवन। लेट अस मूव टूवर्ड्स, हमने तीनों लोगों से बात कर ली, हमने जय किशन जी से बात की, हमने मिलिंद भाई से बात की, मिलिंद भाई ने अपने कमेंट रखे प्रेजेंटेशन पे। मैं क्वेरी सेशन ओपन करना चाहूंगा आप सारे लोगों के लिए, 3 मिनट का समय है क्वेरी डालने के लिए। यू कैन राइट डाउन योर क्वेरी इन द चैट बॉक्स एंड वी विल टेक योर क्वेरी। मैं चाहूंगा आपके क्वेरी को जवाब दे ना कि मिलिंद भाई, ना कि जय किशन जी, बल्कि जिन्होंने काम किया है, भले स्टूडेंट है पर मितेश भाई ने काम किया है तो उनको कई चीजें सीखने को मिली होगी, राइट। तो जो भी क्वेरी आएगी उनका जवाब देंगे मितेश भाई और प्रशांत जी, उनको हेल्प कर सकते हैं मिलिंद जी और जय किशन जी। सो चैट बॉक्स इज ओपन, यू कैन राइट डाउन योर कमेंट्स इन चैट बॉक्स। मिलिंद भाई, ये फोटो मेरे को याद आता है, सब लोग चैट बॉक्स में अपने कमेंट लिखे, तब तक देखो बहुत एंजॉय किया था हमने पुणे में। यस सर, यस सर, है ना, ये बहुत बढ़िया खाना था यहाँ का, वंडरफुल, एकदम मस्त इंडियन। अगली बार आएंगे सर, अच्छा और एक अच्छी जगह जाएगी।
राइट, अभी तो ऑनलाइन है, देखो इस बार का मीटिंग है अपना पहले नवंबर को, राइट ना, यस और सर ये मीटिंग मिलिंद भाई मराठी में करने का है, राइट। पक्का करेंगे सर, पक्का करेंगे। देखो तो आप हो, संदीप भाई हो, मिलिंद गवड़े जी है, राइट, कई लोग हैं महाराष्ट्र में और कई नए स्टूडेंट भी है, तो मैं सारे लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा 5 स्टेप टुवर्ड वेल्थ क्रिएशन में आप इस बार मुझे बोलो पीयूष भाई आपको एक भी स्टेप नहीं लेने के, हर स्टेप हम ही लोग लेंगे और पूरे का पूरा मराठी में ही प्रेजेंटेशन करेंगे। और अब की बार महाराष्ट्र के बाद हम जो भी स्टेट में जाएंगे हर जगह हम लोकल लैंग्वेज में प्रेजेंटेशन करेंगे, राइट मिलिंद भाई। डेफिनेटली सर, बहुत अच्छा रहेगा, बट आपका सपोर्ट हमेशा रहता है, तो आप रहेंगे तो अपने आप हमें भी आ जाएगा। वाली नहीं मिलिंद भाई, हम तो साथ में ही है आपके, रमन। यस सर, पर मेरे को बहुत खुशी है आप लोगों ने जो प्रकार से स्टूडेंट को सपोर्ट किया, देखिए ये पूरी जो आपकी टीम है इतने सारे लोग हैं, और मुझे पता है कि क्वेरी आती होगी, हो सकता है तब आप लोगों को भी रिव्यू करना हो, आप भी अपनी जॉब कर रहे हो, बिजनेस कर रहे हो, तो आप लोग भी बिजी रहते हो, पर उसके बावजूद आपने बहुत बढ़िया सपोर्ट दिया सारे स्टूडेंट को, और स्टूडेंट्स ने प्रूव किया कि अगर स्टूडेंट्स को मौका दिया जाए हम कुछ भी कर सकते हैं। मुझे डेफिनेटली प्रशांत जी और मितेश जी का प्रेजेंटेशन सुनने के बाद मुझे जरूर, मुझे मैं कुछ देर भूल गया था कि ये स्टूडेंट प्रेजेंट कर रहे हैं, मेरे को लगा कोई प्रोफेशनली प्रेजेंट कर रहे हैं कि नहीं। एकदम प्रोफेशनली और जबरदस्त प्रेजेंटेशन किया, और हमारा भी एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा सर। मतलब जिस तरीके से इन्होंने अच्छा मेहनत की है सभी ने, अमेजिंग है। राइट मतलब जो सीखने की चाह है, अब हम विजय ओके चौधरी सर को लेंगे कि वो रिटायर है, फिर हाँ जाकी हाँ हाँ देवलिया, और सभी ने जबरदस्त मेहनत की है, और डिफरेंट एज ग्रुप एंड डिफरेंट एरिया ऑफ इंडिया ऑल कवर्ड। और जय किशन जी तो दुबई से ऑपरेट कर रहे हैं, राइट राइट तो मतलब पूरी प्रॉफिट फैमिली एक साथ अच्छा काम कर रही है। राइट अमेजिंग। तो मैं यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नोट कहना चाहूंगा मिलिंद भाई आप और आप सारे स्टूडेंट को, कि देखो Q1 के रिजल्ट आए, राइट, आप लोगों ने बहुत अच्छा यहाँ पे काम किया हुआ है, हर एक सेक्टर के क्वार्टरली रिजल्ट आपके सामने है, राइट। देखिए ये जो सेक्टर प्रशांत जी ने इस पे काम किया है, देखो आपको क्लियर है कि मेजोरिटीज आपकी कंपनियों के धंधे डाउन है कि नहीं, तो इसमें कोई डाउट नहीं है कि Q1 के रेवेन्यू डाउन है, पर फिर भी आपको कुछ कंपनियां मिली जिनके धंधे प्लस है, अमेजिंग। ऐसा कैसे हो सकता है कि जीडीपी 25% टूटी और फिर भी ये कंपनियों के धंधे प्लस है, मैं देखो कौन सी कंपनी है ये, दो लेट मी चेक विच कंपनी सेल्स, प्रशांत जी ने अपने और इसके तो 26% प्लस है, देखने दो ये तीनों कंपनियों को मेरे को, ब्रिटानिया, अमेजिंग अमेजिंग। देखो इतनी गजब की बात है कि ब्रिटानिया सेल्स हैज ग्रोन इवन ड्यूरिंग लॉकडाउन बाय 26%, योर हिंदुस्तान लीवर ग्रोथ वॉज 4%, योर नेस्ले हैव ग्रोन ड्यूरिंग लॉकडाउन, इसीलिए ये तीनों कंपनियां लाइफ टाइम हाई लगा रही है, लोग भाव के पीछे दौड़ते हैं। आपको तो रिजल्ट के दिन से पता था कि ब्रिटानिया फटने वाला है, राइट, क्यों, बिकॉज ऑफ ग्रोथ। हमने लॉकडाउन के समय पे भी बात की थी कि जब हम दुकान पे जा रहे तो कहीं पे मैगी नहीं मिल रही, मैगी की अछत थी, यानी सोचो नेस्ले की मैगी हो, ब्रिटानिया मैरी बिस्किट हो, आपको लॉकडाउन से पता था कि इनके धंधे जबरदस्त चल रहे हैं, फिर रिजल्ट में आपको पता चल गया कि बढ़िया रिजल्ट और देखो आज लाइफ टाइम हाई, राइट। तो यही कमाल होता है रिजल्ट का। मैं चाहूंगा एक बढ़िया आप लोग काम करो, देखो कितना बढ़िया मेहनत किया है हर एक स्टूडेंट ने, सारे इंडिया की 5,000 कंपनियां हो या सारे सेक्टर ये स्प्रेडशीट में आ गए, तो ये स्प्रेडशीट जिसको मिली उसको तो अलादीन का वो जिन मिल गया है कि नहीं, हर चीज आपकी इन स्प्रेडशीट में है। मैं चाहूंगा नेक्स्ट वीक मिलिंद भाई, संदीप भाई, आप लोगों ने निफ्टी पे काम किया हुआ है, यस आप सर, पहला एक प्रेजेंटेशन रखो जिसमें सारे सेक्टर पे सबने बात कर दी, पर अब इनमें से वो कमाल के डेटा निकाल के दो कि ओके सर, सही मायने में किसके धंधे Q1 में बढ़े और किसके घटे, राइट, क्योंकि हमने एक महीने में
सारे सेक्टर करेक्ट देख लिए, सारे सर, सेक्टर में देखा कि कौन से धंधे बढ़ रहे हैं घट रहे हैं। अब इनका पूरा कंक्लूजन चाहिए मिलिंद भाई, पक्का सर, राइट। और कंक्लूजन कितना आसान है, सब लोगों ने कितना बढ़िया काम किया है, तो देखो आपकी स्प्रेडशीट में ही कंक्लूजन है किसका धंधा बढ़ रहा है किसका घट रहा है ना। तो नेक्स्ट वीक हम कर लेंगे, या इससे इन्वेस्टर को बहुत लाभ होगा, राइट। तो कंक्लूजन मिलेगा किसका धंधा बढ़ रहा है, प्रॉफिट बढ़ रहा है, यहाँ पे आप लोग वेटेज बढ़ा सकोगे। और निफ्टी का कंक्लूजन चाहिए, निफ्टी 50 इन रियल टर्म, किसके धंधे घटे किसके बढ़े, टोटल निफ्टी देखे तो कितना धंधा घटा कितना प्रॉफिट घटा, इसके लाइव आंकड़े हमें चाहिए। मिलिंद भाई आप कब प्रेजेंट कर पाओगे इस चीज को? सर मैं संदीप से अभी बात कर रहा हूँ, हम कल कल बैठ के पूरा ये करेंगे, वर्कआउट करेंगे, मैं दोपहर तक आपको अपडेट कर देता हूँ सर। चलिए नो प्रॉब्लम, तो सारे इन्वेस्टर वेट करेंगे आपके कमेंट की, एंड डेफिनेटली दिस विल बी कंक्लूजन प्रेजेंटेशन, तो सारे सेक्टर जिनकी बात की उनका निचोड़ हमारा नेक्स्ट मीटिंग में रहेगा, हुकॉम। एंड इसके साथ हम लोग मीटिंग को क्लोज करना चाहेंगे। जितने भी लोगों ने काम किया सब लोगों को मेरी ओर से धन्यवाद। आप लोगों ने जो मेहनत की है ये एक शुरुआत है, दिस इज जस्ट अ बिगनिंग। आने वाले 5-10 साल में आप कमाल करने वाले हो। इंडिया का अगर शुरुआत है तो ये आपका भी शुरुआत है, हमारा भी शुरुआत है। यूथ एक बढ़िया ब्राइट फ्यूचर सबके सामने है। थैंक यू सो मच एंड बेस्ट ऑफ लक टू एवरीबॉडी। धन्यवाद सबका। थैंक यू सर, थैंक यू, थैंक यू सर। Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, thank you. Thank you, sir. Thank you, thank you, thank you, thank you. Hey, I'm going to call Dikti Kota Bilwati. I'm going to call Dikti Kota Bilwati. Hey, Dikti Kota Bilwati. Hi, Dikti Kota Bilwati. Yeah. Thank you.